कहे सुने से, जिसकी कहे सुने से संकट टल जाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। कथा का श्रवण करिए, ध्यान विष्णु का धरिए। कथा का श्रवण करिए, ध्यान विष्णु का धरिए। कथा नहीं है ये आजकल की है, सदियों पुरानी। हिरण्यकश्यप असुर हुआ था वीर बड़ा बलवानी। कथा नहीं है ये आजकल की है, ये सदियों पुरानी। हिरण्यकश्यप असुर हुआ था वीर बड़ा बलवानी। वर्षों तपस्या करके उसने मन चाहा वर पाया। फिर अपनी शक्ति से उसने अपना राज्य चलाया। अस्त्र शस्त्र से उसकी मृत्यु हो नहीं सकती थी। दानव मानव की शक्ति उसे मार नहीं सकती थी। अस्त्र शस्त्र से उसकी मृत्यु हो नहीं सकती थी। दानव मानव की शक्ति उसे मार नहीं सकती थी। घर के अंदर बाहर दिन या रहना चढ़ती में, संभव ना थी उसकी मृत्यु अंबर धरती में। इसी वजह से उसको कोई मार ना पाती है। इसी वजह से उसको कोई मार ना पाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। पुत्र एक प्रहलाद नाम का हुआ था इनके घर में। उसकी माँ ने विष्णु भक्ति भरी थी उसके उर में। पुत्र एक प्रहलाद नाम का हुआ था इनके घर में। उसकी माँ ने विष्णु भक्ति भरी थी उसके उर में। विष्णु जी के नाम का सुमिरन निश दिन वो करता था। विष्णु सबके परम पिता है, पिता से वो कहता था। ये वचन पिता की मन को व्याकुल कर जाती है। ये वचन पिता के मन को व्याकुल कर जाती है। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। पिता पुत्र से बोला, क्यों तुम विष्णु जी को जपते? ब्रह्मा विष्णु इंद्र देवता सब मुझसे है डरते। पिता पुत्र से बोला, क्यों तुम विष्णु जी को जपते? ब्रह्मा विष्णु इंद्र देवता सब मुझसे है डरते। तीन लोक नौ खंड में मेरा ही शासन चलता है। मेरा नाम छोड़कर तू क्यों विष्णु को जपता है? अपनी शक्ति से उसको वो रोज डराते हैं। अपनी शक्ति से वो उसको रोज डराते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। कथा का श्रवण करिए, ध्यान विष्णु का धरिए। एक बार प्रहलाद को उसने फिकवाया पर्वत से। एक खरोच भी आई ना उसको विष्णु की रहमत से। एक बार प्रहलाद को उसने फिकवाया पर्वत से। एक खरोच भी आई न उसको विष्णु की रहमत से। फिर उसको खूनी हाथी के पैर से रुदवाया। सांपों वाला जहर भी उसने उसको
खूब पिलाया। इतना होने पर भी उसके प्राण न जाते हैं, इतना होने पर भी उसके प्राण न जाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। जिंदा देख के गुस्सा बढ़ गया हिरण्यकश्यप का, खुद का बेटा बैरी बन गया हिरण्यकश्यप का। जिंदा देख के गुस्सा बढ़ गया हिरण्यकश्यप का, खुद का बेटा बैरी बन गया हिरण्यकश्यप का। फिर एक नई योजना उसने वध के लिए बनाई, हुक्म भेज कर उसने अपनी बहना पास बुलाई। बहना का था नाम होलिका ग्रंथ बताते हैं, बहना का था नाम होलिका ग्रंथ बताते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। पास में हिरण्यकश्यप के जब बहन होलिका आई, फिर क्रम से सब अपनी युक्ति बहना को बतलाए। पास में हिरण्यकश्यप के जब बहन होलिका आई, फिर क्रम से सब अपनी युक्ति बहना को बतलाए। बोला कल प्रहलाद को लेकर अग्नि में बैठोगी, है तुझको वरदान आग से सुरक्षित सदा रहोगे। अगले दिन वो प्रहलाद की चिता बनाते हैं, अगले दिन वो प्रहलाद की चिता बनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। कथा का श्रवण करिए, ध्यान विष्णु का धरिए। भाई के आदेश के आगे घुटने उसने टेके, चिता के ऊपर बैठी होलिका प्रहलाद को लेके। भाई के आदेश के आगे घुटने उसने टेके, चिता के ऊपर बैठी होलिका प्रहलाद को लेके। इतने पर भी प्रहलाद ना मन अपने घबराया, श्री विष्णु का सच्चे मन से उसने ध्यान लगाया। फिर हिरण्यकश्यप उसमें अग्नि लगवाते हैं, फिर हिरण्यकश्यप उसमें अग्नि लगवाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। आग लगी तो अगले पल ही लपटे लगी थी उठने, लगी होलिका धू धू करने उस अग्नि में जलने। आग लगी तो अगले पल ही लपटे लगी थी उठने, लगी होलिका धू धू करने उस अग्नि में जलने। अग्नि में जलकर तन उसका पल में राख हुआ, लेकिन तन प्रहलाद का बिल्कुल ना अग्नि को छुआ। देख पुत्र जिंदा राजा मन में घबराते हैं, देख पुत्र जिंदा राजा मन में घबराते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। कमलापति श्री विष्णु जी ने ऐसा खेल रचा, जली होलिका आग में जलकर पर प्रहलाद बचा। कमलापति श्री विष्णु जी ने ऐसा खेल रचा, जली होलिका आग में जलकर पर प्रहलाद बचा। भक्त
विष्णु का जयकारा हर एक घर घर में। नगर निवासी सारी खुशी में ढोल बजाते हैं। नगर निवासी सारे खुशी में ढोल बजाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन के पावन कथा सुनाते हैं। जली होलिका जिस दिन उस दिन तिथि थी पूर्णमासी। मस्त खुशी में नाच रहे थे सारे नगर निवासी। जली होलिका जिस दिन उस दिन तिथि थी पूर्णमासी। मस्त खुशी में नाच रहे थे सारे नगर निवासी। परंपरा होली की तब से चली आ रही भक्तों। राज अनाड़ी की रचना को ज्योति गा रही भक्तों। श्री विष्णु जी भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। श्री विष्णु जी भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हम तुम्हें होलिका दहन की पावन कथा सुनाते हैं। हाँ, कथा का श्रवण करिए, ध्यान विष्णु का धरिए। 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 मेरे बच्चे प्यारे।